तो फाइनली दोस्तों एट द टॉप ऑफ द माउंटेन भैया, चारों तरफ की वैली के ऊपर टॉप में जो लोकेशन है वो सिलेक्ट किया आज मैंने। काफ़ी प्यारी, काफ़ी खूबसूरत सी जगह है। यहाँ से आप लोगों को ड्रोन शॉट देखने को मिलेंगे भैया, मज़ा आएगा। इतनी ब्यूटीफुल सी जगह है दोस्तों। यहाँ से जो सामने साइड पूरी एक वैली दिखती है, इसके बारे में भी बताऊँगा। फ़िलहाल के लिए पहुँच चुके हैं, तो शाम का वक्त है, सनसेट होने को है दोस्तों। और ऐसे में ना बिना टाइम वेस्ट के टेंट भी पिच करेंगे, साथ में मैं ड्रोन शॉट ले लेता हूँ फटाफट से आपको दिखाने के लिए, क्योंकि फिर शाम हो जाएगी तो फिर कुछ देखने लायक नहीं रहेगा। अभी देख लेते हैं, ठीक है। तो अभी जो मैं जिस जगह पे हूँ, काफ़ी खूबसूरत सी पीछे साइड एरिया देख रहे हैं, इसके बारे में भी बताऊँगा। तो दोस्तों, आर यू रेडी फॉर द ड्रोन शॉट्स? फटाफट से ना ड्रोन उड़ाते हैं यार अपना। मस्त शाम का क्या सनसेट का व्यू आएगा भाई। बहुत ही सुंदर प्लेस पे आ रखा हूँ। उसके बाद जा कर के गर्म हो चुका है भैया, पसीना पसीना। तो एक कोल्ड ना ड्रिंक बनाएंगे, मोहितो बनाएंगे, एक मस्त वाली मोहितो ड्रिंक, ठीक है। वाह, बहुत ब्यूटीफुल मौसम है। Fall back apart, find pieces of me all over the yard. In this house of cards. और इसी बीच ना अभी हम लोग क्या करेंगे कि आज एक बहुत ही खूबसूरत से एंड यूनिक टेंट की ओपनिंग करेंगे, ठीक है। तो ये टेंट है नाइट कैट का, जो कि बहुत ही फेमस ब्रांड है। बहुत ही एक से एक क्रिएटिव टेंट्स बनाता है, बहुत ही अच्छे टेंट्स बनाते हैं ये लोग, है ना। आज का कैंपिंग एक्सपीरियंस वन ऑफ द बेस्ट कैंपिंग एक्सपीरियंस में से एक होने वाला है मेरे, क्योंकि आज मैं एक बहुत ही यूनिक टेंट सेटअप करूँगा, जो कि भाई पर्सनली मेरा फेवरेट होने वाला है, ठीक है। और लोकेशन भी इसलिए मैं इतनी प्यारी लोकेशन पे आ रखा हूँ। काफ़ी एफर्ट्स लगे यहाँ आने में, लेकिन भैया मैंने कहा चलो जाएंगे तो सीधा यहीं जाएंगे, ठीक है। तो फ़िलहाल के लिए मैं जो ये टेंट फिट कर पिच कर रहा हूँ, आपने देखा होगा मैं काफ़ी लंबे टाइम से नाइट कैट के प्रोडक्ट यूज करता हुआ आ रहा हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा सॉलिड, अच्छी बिल्ड क्वालिटी और सच में मतलब तारीफ़ के काबिल हैं, ठीक है। तो और ये वाला जो आज टेंट यूज कर रहा हूँ ना, तो ये 1 पर्सन है, सिंगल पर्सन के लिए। मैंने 2 पर्सन टेंट भी यूज किया है नाइट कैट का, और भी चीज़ें यूज की हैं।
लेकिन आज का जो कॉन्सेप्ट है बहुत ही क्रिस्टल क्लियर है, एकदम लग्जरी कैंपिंग होने वाली है अपनी, ठीक है। मैं लग्जरी क्यों बोल रहा हूँ ना, कंफर्टेबल कैंपिंग एवर होगी आज। मैं क्यों कह रहा हूँ आप इससे समझ जाओ, ठीक है। ड्रोन शॉट बाकी की आपको मॉर्निंग टाइम पे दिखाऊंगा, ठीक है। तो भाई दोस्तों कैसा लगा? मैंने कहा था ना मोस्ट कंफर्टेबल कैंपिंग एवर होने वाली है। तो कंफर्टेबल कैंपिंग के लिए कंफर्टेबल बेड, ठीक है। देखो कितना पोर्टेबल था, इतने छोटे से बॉक्स पे आता। और हम लोगों ने नाइट कैट का ये बेड फिट कर लिया है, ठीक है। अब बारी आती है टेंट लगाने की इसके ऊपर साइड, ठीक है। बहुत ही अमेजिंग सा बेड सेटअप, इसके साथ वाटर प्रूफिंग लेयरिंग है ये, और साथ में ये है भैया अपना टेंट, ठीक है। फुल्ली वाटरप्रूफ टेंट। भाई आज तो मज़ा आएगा, एकदम हवा पे सोऊंगा मैं। है ना दोस्तों, बहुत ही प्यारा खूबसूरत। भाई साहब मज़ा आ गया दोस्तों, वाह जी वाह। अभी फ़िलहाल के लिए वाटरप्रूफिंग लेयर तो लगाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी देर पे लगाऊंगा। फ़िलहाल के लिए यार थक भी चुका हूँ और बॉडी भी जो है कि डिहाइड्रेट ना हो, उसके लिए एक बढ़िया सी ड्रिंक बनाते हैं मस्त। शाम का टाइम हो चुका है, लाइटें जलना शुरू हो चुकी हैं, सूर्य अस्त हो चुके हैं। तो शाम होते होते अभी मेरे को आइडिया आया, क्योंकि मेरे को प्यास लगी तो मैंने सोचा पानी पीता हूँ। तो मेरी जो साइड इधर पे मैंने पॉकेट पे ना यहाँ पे बोतल रख के लाया था, वो गुम हो, अरे नहीं हो रखी है। ओ भाई सच में भाई, मैं सोच रहा था ना अभी मेरी बोतल गायब हो गई, वो अंदर साइड को धंस गई थी। ओ भाई बढ़िया यार, चलो, नहीं तो वरना मेरे को अभी ढूंढने के लिए वापस जाना पड़ता।
स्प्राइट है चिल्ड। इसमें डालेंगे पुदीना जो कि मैंने धो लिया था। और सामने साइड का व्यू देखो यार, रात को जो वैली है कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। मैं ना सिर्फ आपको ड्रोन शॉट के थ्रू ही दिखा पाया, बाकी का यार इतना टाइम ही नहीं था। इतनी चीज़ें की, ड्रोन उड़ाया और लोकेशन पे टेंट सेट किया, नया टेंट था ना तो इस पे टाइम लगा। भाई मेरे को ना पूरी वैली में से बारीक बारीक हर जगह से ना, हर गांव से कुछ ना कुछ आवाज़ सुनाई दे रही है, हल्की हल्की, बहुत बारीक। ठीक है भाई, मैं बहुत ज़्यादा इन्जॉय कर रहा हूँ अभी और उम्मीद कर रहा हूँ आपको भी पसंद आ रहा होगा ये सब। इसको थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। यह बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा इससे। और ये भैया इस पे थोड़ा सा, नींबू तो है नहीं इसलिए मैं हल्का सा खटास के लिए विनेगर डालूँगा। बस 2 बूंद खाली नाम मात्र की। तो पड़ जाएगी भैया स्प्राइट। तो चलो यार दोस्तों, इस खूबसूरत से व्यू के साथ में इंजॉय करते हैं अपना मोहितो। अगर आप इसको घर पे बना रहे हैं तो इस पर आइस ज़रूर डालना भैया, आपके मज़ा आ जाएगा। और अगर आप लोग को स्प्राइट नहीं डालना है तो थोड़ा शुगर और सोडे के साथ भी आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। लेट्स टेस्ट इट, कैसा हो रहा है भैया। मज़ा आ गया भाई, हाय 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 भाई, चीज़ है, मस्ट ट्राई ज़रूर से बनाना। दोस्तों अगर ना ऐसे टॉप पे हैं और कहीं बम फूटते हैं तो कैसी आवाज़ गूंजती है आप सुनो। ओ भाई, चारों तरफ ऐसे आवाज़ गूंज रही ना भाई, मज़ा ही आ गया। दोस्तों टॉप में होने की वजह से आवाज़ भी बहुत आ रही है, तो मैं सोच रहा हूँ माइक लगाऊँ, एक बार देख लेता हूँ फ़िलहाल अगर बिना माइक के चल जाता है तो। और बहुत ज़्यादा ना ठंडा हो रहा है भाई, सही में मैं पछता रहा हूँ कि भैया कुछ पहन के क्यों नहीं लाया। ना मेरे पास फ्लीस है, ना कुछ बैकअप में भी नहीं है भाई, यही है। तो ठंडा हो रहा है यार बहुत ज़्यादा। एक तो टॉप में होना, हवा चली है। तो फ़िलहाल के लिए दोस्तों मैं सोच रहा हूँ कि आज जो मैं तो जिस चीज़ को आज मैं बनाने वाला हूँ ना, तो उसकी तैयारी करना शुरू कर लेता हूँ वक्त रहते, ताकि जो है कि ताकि टाइम से खा पी सकूँ और मस्त इंजॉय कर सकूँ। भाई मैं यहाँ पे आधा घंटा बैठा हूँ अपनी ड्रिंक पीने के बाद से, और भाई बहुत ही ज़्यादा सुकून, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया। और मैं भूल गया कि आज मेरे पास ये वाला टेंट है तो मेरे को ये मैट नहीं लानी है, खाली इतना वज़न मैंने ऊपर को लाया। भाई दोस्तों एक दिक्कत है कि विंडशील्ड मेरे पास है नहीं, और यहाँ पे भाई इतनी ज़्यादा विंड चल रही है ना एकदम टॉप में होने के कारण, जिसकी वजह से भैया मेरी गैस बर्बाद होगी, बहुत लेट कुकिंग होगी मेरे को लग रहा है, ठीक है।
अब ऐसा भी नहीं है कि भैया मैं इस टेंट के अंदर बना सकूं, कुछ कुकिंग कर सकूं, है ना, क्योंकि ये बेड है और ये हिलता रहता है, तो इसके अंदर पॉसिबल नहीं है। मेरा कैमरा तक नहीं संभाल पा रहा है, कैमरा भी सेक कर अगर अंदर रख रहा हूँ तो फ़िलहाल के लिए कुछ इस तरीके का सेटअप है। आहा, मज़ा आ रखा है जिसमें कि मुझे बहुत ज़्यादा। क्या फर्स्ट क्लास व्यू के साथ आज कैंपिंग हो रही है दोस्तों, मज़ा ही आ गया। दोस्तों सबसे बड़ा चैलेंज है भैया, नूडल को बराबर सभी जगह से बराबर में पकाना, बिना टूटे, इस सब को इस छोटे से पैन पे फिट करना, वो भी बिना तोड़े हुए, समझ रहे हो। तो उसके लिए मैं स्कीम लड़ा रहा हूँ जिससे कि परफेक्टली सारी तरफ से पके भी। ऐसा भी नहीं होना चाहिए ना कि आधा तो पक गया और आधा कच्चा रह गया, इसको इसके अंदर फिट होने तक, है ना। तो इसलिए मैं स्कीम लगा रहा हूँ फुल। चलो भाई दोस्तों, फ़िलहाल के लिए हवा चली है बहुत सारी, मैंने माइक लगा दिया है। अब पता नहीं आपको शायद से साफ़ आवाज़ आ रही होगी। भाई इस टेंट के फ़ायदे ये है ना कि अंदर बैठ करके यहीं से ऐसे करके काम कर सकते हैं। भाई मेरे को बहुत खुशी हो रही है, सही में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया। तो फ़िलहाल के लिए नूडल्स अपने हो चुके हैं रेडी, मतलब उबाल के रख दिए थे मैंने। अब जो है कि सब्ज़ी वगैरह की तैयारी करते हैं। आज बन रहा है भैया पनीर चाउमीन, ठीक है, पनीर नूडल्स बन रहे हैं आज। तो बढ़िया, सारी चीज़ें मैं निकाल लेता हूँ। लहसुन भी डालूंगा इसमें, मज़ा आ जाएगा, है ना। यकीन नहीं मानेंगे दोस्तों, अभी मेरी फट की हालत ख़राब हो रखी है ठंड की वजह से, इतना ज़्यादा जाड़ा हो रहा है भैया। तो आज बारिश थी ना, इसलिए सारी गर्मी जो गर्म हो रहा था दिन के टाइम पे वो सब ख़त्म हो गया। और अभी शाम को तो भैया बहुत ठंडा हो रहा है। मैंने गलती कर दी कि कुछ पहन के नहीं लाया, भूल गया कि भैया मानसून आ चुका है, और मानसून के टाइम पे कभी भी बारिश आ जाती है, कभी भी मौसम चेंज हो जाता है। और देखो मेरा टेंट भी फड़फड़ फड़फड़ कर रहा है पूरा, क्योंकि हवा ही इतनी तेज़ है यहाँ पे, है ना। इस तरफ पे देखो प्याज, टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च और पत्ता गोभी है, और इन सबको बढ़िया से बारीक बारीक चॉप करेंगे। तो नूडल भी बढ़िया से बन चुकी है। एक काम करेंगे ना, अब इसको 2 मिनट मैंने हाई फ्लेम पे बनाया था और बाकी का फिर उसी पानी पे गर्म होने के लिए रखा था। तो नूडल देखो काफ़ी सही तरीके से हो चुकी है। ये देखो क्या बढ़िया नूडल बने भैया, अलग अलग। यही कलाकारी होती है अगर अच्छी चाउमीन बनानी है तो ऐसी खिली खिली चाउमीन उबालने का तरीका भी बताऊंगा। जिन लोगों को नहीं आता होगा तो उनको पता चल जाएगा। देखो कितनी खिली खिली बनी है। चलो जी दोस्तों, ये अपने नूडल्स एकदम ओके होकर के रेडी है, ठीक है। तो इनको करके रख देता हूँ। बहुत तेज हवा चल गई यार दोस्तों, बाप रे, पूरा टेंट उड़ जाता है यार, इतनी तेज हवा चल गई।
हवा चल रही है दोस्तों, क्या ही कहूँ। ठंडा अलग हो रहा है, जाड़ा अलग हो गया भैया। सीरियसली यार बहुत ज़्यादा ठंडा तो हो ही रहा है। तो अब मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि भैया मैं बनाऊँ तो बनाऊँ कैसे। चाउमीन जो है कि हाई फ्लेम पे बनती है वैसे भी, तो फ्लेम तो भैया पूरी ख़त्म फ्लेम हो रखी है, समझ रहे हो। तो रिस्क ले रहा हूँ मैं बहुत ज़्यादा। ठीक है यहाँ पे काफ़ी लग चुकी है। तो सबसे पहले डाल देंगे ऑयल। चलो भाई दोस्तों, अब क्या करेंगे, पनीर भी नमक और ये काली मिर्च, ये पड़ गया विनेगर, ये पड़ गया सोया सॉस, रेड चिली सॉस। फाइनली दोस्तों अपने नूडल्स बन करके भैया रेडी हो चुके हैं। बढ़िया से इनको परोसते हैं और खाते हैं भैया। भूख भी काफ़ी लगी है और रहा नहीं जा रहा भैया मेरे से तो अब, है ना। तो निकालो भैया चम्मच। अपना भैया नूडल बन करके रेडी है। गजब भाई, मज़ा आ गया। मज़ा आ गया दोस्तों, वर्थ इट है भाई। बहुत ही लाजवाब बने हैं। और ज़्यादा ना सोया सॉस नहीं डाला है मैंने, क्योंकि मेरे को ज़्यादा पसंद नहीं है, फिर वो काला हो जाता है एकदम। मेरे को यही कलर पसंद है और यही कंसिस्टेंसी के साथ में। सब्जियों में भी ना काफ़ी अच्छा खासा क्रंच है। फिर गल जाती हैं तो फिर वो भी मज़ा नहीं आता इस पे, है ना।
ये दोस्तों कुछ इस तरीके से उस तरफ भी फॉरेस्ट है और मेरे आसपास में इस तरफ पे भी झाड़ी हैं, फुल फॉरेस्ट है। इधर तो मेरा टेंट पीछे है और साथ में अभी हवा चली हुई है, एकदम टॉप में हूँ। तो यहाँ पे जानवरों का जो खतरा है ना वो यहाँ से नहीं है, सामने से, क्योंकि यहाँ पे वैली है, गांव है, इतना रिस्क नहीं है। जो रिस्क है इस तरफ से और थोड़ा सा ना पीछे साइड से, यानी कि इस तरफ से, यहाँ से थोड़ा इसका रिस्क है जानवरों का। तो पीछे साइड भयंकर जंगल है जो कि मैं आपको सुबह दिखाऊंगा, ठीक है। मस्त से हो गया, मैंने आप लोग को आसपास का दिखाया कि भैया कैसा जोन है करके, ये है ना, रात को कैसा दिखता है जंगल, वो भी फील करवाया। बाकी का फुल भोजन हो चुका है, मैंने ड्रोन वोन सब जो भी सब मेन सामान था अंदर रख दिया अपने साथ ही। अब बस मस्त से सो जाएंगे भैया, एकदम मस्त झूलेदार है भैया, एकदम बेड मस्त है ना। फ़िलहाल के लिए 10:38 हो चुका है और इस टाइम पे सोने की तैयारी है। तो चलो फिर दोस्तों सोता हूँ, मिलता हूँ आपको मॉर्निंग पे यहाँ की खूबसूरत झलकियों के साथ में, जो कि मैं अच्छे से दिखा नहीं पाया, वो सुबह दिखाऊंगा। तो सुबह का वेट करो बस, ठीक है। तो बस वही 15-20 सेकंड में तो सुबह हो जाएगी आप लोगों के लिए, ठीक है। मेरे को तो पूरी रात काटनी है। चलो गुड नाइट दोस्तों, मिलते हैं मॉर्निंग पे। ठंडा भी काफ़ी हो रखा था दोस्तों अभी तक तो, सच में। आय हाय, क्या ऐसी ठंड में ना क्या राहत मिल रही है भैया स्लीपिंग बैग से। हाँ मज़ा ही आ गया सच में भाई। पूरे मेरे ना हाथ पांव ठिठुर रहे थे, इतनी ठंड हो रही थी। अभी भी हवा चली हुई है और मस्त से अब अपना कोजी सा सेटअप है भैया, इसके अंदर पैक हो जाते हैं। सिंगल पर्सन में यही फ़ायदा होता है ना कि अपनी हीट जो है कि बाहर को फेंकती नहीं है, बाहर नहीं जाती है और अच्छे से कैद रहती है। और वाटरप्रूफ टेंट है तो वैसे भी इसके अंदर अच्छा खासा गर्म होगा और साथ में वेंटिलेशन की पूरी व्यवस्था है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। फुल वेंटिलेटेड है तो दिक्कत नहीं आएगी रात में। हाँ लेकिन भाई मज़ा आ गया यार। गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह हो चुकी है भाई। नींद तो मेरी पहले ही खुल गई थी क्योंकि धूप आई, तो धूप आने के बाद ना टेंट के अंदर गर्म हो गया था। फ़िलहाल के लिए मैंने टेंट की लेयर वगैरह भी सब निकाल दी है क्योंकि इसके अंदर गर्म हो रहा है। और रात में भाई काफ़ी मस्त नींद आई, कितना ज़्यादा ठंडा हो रहा था। अभी भी ठंडी हवा चल रही है हालांकि, लेकिन कुल मिला करके मज़ा आया यार कल कैंपिंग में। और सुबह सुबह का आपको व्यू दिखाने के लिए मैं एक्साइटेड हूँ, इसलिए मैं अभी फ़िलहाल ड्रोन सेटअप करने में लगा हुआ हूँ कि आप लोगों को फटाफट से कुछ तगड़ा सा ना व्यू दिखा सकूँ करके। चलो यार, सबसे पहले तो मैं आपको पीछे साइड का व्यू दिखाता हूँ। अभी मैं पूरा काला आ रहा हूँ, धूप इतनी भयंकर तेज है, ठीक है। 1 2 और 3 दोस्तों, कल की जो हमारी कैंप लोकेशन थी वो कुछ इस तरीके से थी। ये देखिए, बहुत ही प्यारी एंड खूबसूरत सी वैली। इस वैली का नाम है विसंग वैली, है ना। तो अभी ना बर्तन धोते हैं यार सुबह सुबह। आप मुझे कैंपिंग पर ले जाओगे तनु सिंह? ज़रूर से, मैं प्लान बनाऊंगा जब तो ज़रूर ले जाऊंगा। दोस्तों अभी मैं आ रखा हूँ लाइव, ठीक है भाई। मैंने मुंह धोने के लिए रुमाल तक नहीं मिल रहा है, पूरा टेंट ऐसे बिखरा पड़ा है। स्लीपिंग बैग वगैरह इतनी ज़्यादा जगह ली है तो इसको सबसे पहले पैक कर लेता हूँ मैं। बाकी का लाइव आ रखा हूँ, लगभग 35 मिनट हो चुके हैं
ऑल डन दोस्तों। तो बस अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ से निकलता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। 1 घंटा लाइव आया, आपसे बात करके काफ़ी खुशी हुई। बस ऐसे अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखें दोस्तों। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर और ज़रूर से हाइप ज़रूर करना, ठीक है। टेक केयर, टिल देन बाय बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।